दोस्तों, यह लड़की एक गांव में आया था और अचानक इसकी फोन में नेटवर्क नहीं मिल रहा था। तभी पीछे से एक मास्क पहना हुआ लड़का आता है। फिर यह लड़की पीछे भागने लगती है तो एक और लड़का आ जाता है। उसके बाद लड़की बोलती है, मुझे घर जाने दो। तभी यह लड़का गन निकाल लेता है और फिर यह लड़की इनके ऊपर पत्थर फेंक के वहां से भाग जाती है और इस लड़के के साथ टकराती है। फिर लड़की इसको बोलती है, भैया प्लीज आप मुझे बचाइए, कुछ लड़के मेरे पीछे पड़े हैं। तो लड़का बोलता है, ठीक है आप मेरे साथ गाड़ी में बैठिए। उसके बाद लड़की के साथ जो हुआ उसे देख आप पागल हो जाओगे। राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लड़की पीछे की सीट में देखती है 2 मास्क पड़ा है। फिर लड़की को पता चला कि यह लड़का भी उनका साथी है।